क्या आपने कभी सोचा है कि पूरी दुनिया में लाखों अबैंडन्ड शिप पड़े हैं तो कोई भी उन्हें स्क्रैप में बेचता क्यों नहीं है? जबकि इन जहाजों के मेटल की कीमत लाखों रुपए होती है, तो प्रॉब्लम ये है कि इन जहाजों के ओनर इसे बेचना चाहते ही नहीं है। असल में इन्हें डिसमेंटल करना और रिसाइकल करना बहुत ही रिस्की और बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि कई बार इस दौरान पूरा स्ट्रक्चर कोलैप्स कर जाता है, कोई वर्कर टॉक्सिक मटेरियल के संपर्क में आ जाता है और काफी ज्यादा मेटल पॉल्यूशन भी होता है। इसी वजह से दुनिया के कई देशों में शिप को रिसाइकल करना या फिर उसके मेटल को स्क्रैप करना पूरी तरह से मना है।